नमस्कार दोस्तों, आज मेरे पास एक टीवी आई है जो कि 32 इंच की एलईडी टीवी है। यह है सैमसंग की एलईडी टीवी। इसमें प्रॉब्लम क्या है? साउंड, यानी आवाज़ नहीं आ रही है। अब ये भी क्लियर नहीं है कि ये आईसी फॉल्ट ही है, लेकिन यहाँ पे साउंड का जो है कोई भी आउटपुट नहीं सुनाई दे रहा है। अब ये आईसी कैसे क्लियर होगा? मान लीजिए इसका मॉड्यूल भी अलग से लगाते हैं, तो अलग से लगाने पे ये जो मॉड्यूल है, ये मॉड्यूल लगाने पे इसका वॉल्यूम कम या अधिक नहीं होता। अब ये आप कहेंगे कि इसकी कनेक्शन नहीं सही है। अगर इस वाले पोजीशन पे, यानी ये जो हमारा ईयरफोन के लिए है, इस सॉकेट के नीचे, जैसा कि कई वीडियो में लोग यहाँ पे कनेक्शन को यहाँ पर जोड़ रहे हैं, तो इसमें जो वॉल्यूम कम या अधिक ना होना उसका रीज़न है, और उसका सलूशन भी नहीं है कि इसका मॉड्यूल ये डिजिटल वाला मार्केट में अवेलेबल है। अब इसका सलूशन क्या होगा, ये भी मेरे पास पहली बार आया है। इसका आप नंबर देख सकते हैं। अब देखिए, इसके सलूशन को हम कैसे वेरीफाई करते हैं और कैसे इसके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, और कितने तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, इसको हम आपको डिटेल में दिखाएंगे। जितना अभी हमको समझ में आ रहा है उतना आपको हम इस पे बता रहे हैं। अब ये काम क्यों नहीं करता, यानी अदर बोर्ड में ये इसके जगह पे एक दूसरी आईसी यूज़ की जाती है, जिसमें उसके कनेक्शन को अगर आप करते हैं तो वो चीज़ें काम करती हैं। यहाँ पर देखें, यानी वॉल्यूम कम या अधिक होता है, लेकिन इसमें जो है ऐसा नहीं है। ये देखें, इसका नंबर भी देख लें, ठीक है। कि इसमें क्या है कि एक हम, जैसा कि हमने यहाँ पे इस मॉड्यूल को जो मार्केट में अवेलेबल है, इसे हमने लगाया। ये स्पीकर का कनेक्शन हो गया, ये हो गया इसकी सप्लाई 12 वोल्ट की, और ये हो गया जो है इनपुट ऑडियो, और इनपुट का जो कनेक्शन यहाँ पे हमने यहाँ पे किया है। यहाँ पर देखें, ये दोनों पीएफ जो लगे हैं यहाँ पे। अब इस आईसी की वजह क्या है और क्यों ये जो है इस तरीके से मतलब काम नहीं करता है, इसमें यह है कि ये है एक डिजिटल एम्पलीफायर आईसी है ये, जो कि डेटा और क्लॉक पे ये ऑपरेटिंग होती है। इसमें इक्वलाइज़र भी अवेलेबल है, और इसके इंटरनल जो भी फंक्शन होता है वो एक डेटा और क्लॉक के रूप में यहाँ पे जो सिग्नल इंटर होता है इस सीपीयू आईसी के द्वारा, उसके द्वारा ये ऑपरेटिंग सिस्टम इसका चलता है। वो चाहे वॉल्यूम हो, चाहे बास ट्रेबल हो, चाहे बैलेंस हो, या जो भी नाइट मोड हो, या कई मोड इसमें दिए गए हैं इस आईसी के अंदर। एक ऑडियो प्रोसेसर आईसी है, ये डिजिटल प्रोसेसर आईसी है, जो कि इसका जो सिग्नल है डेटा और क्लॉक के रूप में एक वर्क करता है। अब इसमें ऑप्शन क्या है, एक तो हम यहाँ पर दिखा दें कि जैसे वॉल्यूम कम या अधिक नहीं हो रहे हैं, तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक प्रीसेट लगाया है, और प्रीसेट को ये जो बीच वाला पोजीशन यहाँ पर दे दिया है, और किनारे वाला बीच वाला पोजीशन इसके वॉल्यूम के जो इनपुट पॉइंट पे जुड़ा है, और इस किनारे का पोजीशन ग्राउंड है, और दूसरा वाला किनारा जो है यानी दूसरे वाले साइड से यहाँ पे हमने इनपुट कराया है। प्रीसेट एक है तो हमने एक ही वायर यूज़ किया है। अब यहाँ पर दिखा दें आपको ये कैसे कम या अधिक हो रहे हैं, उसके बाद हम अब यहाँ पर इसकी आवाज़ हम सुनाते हैं। इसको हम प्ले करते हैं। अब देखें, यहाँ पे ऐसे बढ़ाएंगे, कॉपीराइट क्लेम आने का डर है, इसलिए एक झलक सुनाते हैं, आप ध्यान दें। ऐसे राइट साइड घुमाते जाएंगे और ये बढ़ता जाएगा ऐसे। ये देखते रहिए, ये राइट साइड से बढ़ रहा है, ठीक है, ठीक। अब हमने इसे पॉज कर दिया, यानी रोक दिया है। अब ये जो आपने देखा कि कम या अधिक, अब देखिए इसको भी आप, अगर कोई भी ऑप्शन ना हो, अगर ये आईसी ना मिले, यानी ये आईसी अवेलेबल नहीं है, तो भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, वो भी डिजिटल के तरीके से।
इसका भी कंट्रोलिंग वॉल्यूम का आप अलग से इसी सेंसर के साथ में इंक्लूड करके इसके भी कंट्रोलिंग को आप कर सकते हैं कंट्रोल। ठीक है, कैसे वो आप इसमें देखेंगे जब वॉल्यूम का ये बटन दबाएंगे प्लस और माइनस इस टीवी के रिमोट का, तो इसमें जो पल्स आउट होते हैं उसकी अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है, कितने हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी है, तो उसके डेटा क्लॉक को देखकर और उतने ही पे इसको आर्टिफिशियल इस पे पल्स को बनाया जा सकता है और बना के इसके सेंसर को अलग से लगाकर इसके वॉल्यूम को कंट्रोल किया जा सकता है। ये फर्स्ट आइडिया है। सेकंड, यहाँ पे अभी ये भी क्लियर नहीं है कि ऐसी फॉल्ट है। ठीक है, उसे कैसे क्लियर किया जाएगा और कैसे कैसे किन किन स्टेप को चेक करते हैं। एक जनरल जो ऑडियो आईसी होती है उसमें आप जो है इसकी सप्लाई और ये आउटपुट स्पीकर से निकलने वाला म्यूटिंग और इस पे जो इनपुट हो आ रहा है सिग्नल, यही 3-4 चीज़ें जो है क्लियर किया जाता है। लेकिन इसमें क्या है, आपको एक अलग इसमें डेटा और क्लॉक के रूप में भी जो है इसे चेक करना होता है। और कभी कभी ये डेटा क्रप्टिंग या जो है मिस सेटिंग की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाता है, ऑडियो शांत हो जाता है, उसे रीसेट करके भी क्लियर किया जाता है। ये इसमें रिमोट से इसके जो फैक्ट्री रीसेट करके भी जो है इसके साउंड को लाया जा सकता है। ये इसलिए बता रहे हैं, अभी मेरे सामने जैसे ये पहली बार आया है और आपके सामने भी अगर कोई चीज़ पहली बार आए तो उसे कैसे सॉल्व किया जाता है, क्योंकि अभी तक हमारे एनालॉग थे, एनालॉग में कोई भी कहीं से भी कोई भी कंट्रोल लगाकर और कैसे भी उसे मैच करा दिया जाता था। डिजिटल में बहुत सारे प्रॉब्लम है, जब तक वो सेम मैचिंग नहीं होगा, जब तक उसकी क्वालिटी या वो काम करने का जो उसका प्रोसेस है वो पूरी तरीके से नहीं वर्क करेगा। ठीक है, तो इसलिए सारे फंक्शन को समझना ज़रूरी होता है। अब हमने यहाँ पर देखें, इसका मॉड्यूल मार्केट में अवेलेबल नहीं है अभी तक और इसका कोई भी सलूशन यूट्यूब पे नहीं है। जो भी अगर इसका दिखाया गया है यानी इस आईसी के जगह पे जो भी लगा है तो उसमें क्या है कि इस जगह पे कनेक्शन करके दिखाया गया है, वॉल्यूम कम या अधिक करके नहीं दिखाया गया है। अब ये वॉल्यूम कम या अधिक करने का सलूशन आपको जैसा कि हमने बताया, अब पहले हम इसका जो है देखेंगे प्रॉब्लम कहाँ से है और इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के साथ साथ इसकी डिटेल निकालेंगे। डिटेल निकालने के बाद इसके सलूशन के लिए कितने ऑप्शन हो सकते हैं कि जिससे इससे रिलेटेड अगर प्रॉब्लम आते हैं कभी आगे लाइफ में आएगा ज़रूर, क्योंकि इस समय टोटल डिजिटल पे काम कर रहे हैं। तो अब जितने भी एंड्रॉयड बोर्ड आएंगे, स्मार्ट बोर्ड आएंगे, उसमें भी डिजिटल ही देखने को मिलेंगे और ये प्रॉब्लम निश्चित है देखने को आएगा सामने। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाएगा और हमको डिजिटल के बारे में समझना ज़रूरी है कि इनके पिनों का क्या क्या काम होता है और अगर सेम आईसी ना मिले तो उसके लिए क्या करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मैं जैसा कि जितना हमको समझ में आता है उतना मैं चीज़ों को शेयर कर देता हूँ। और इस प्राकृतिक यूनिवर्स का नियम भी यही है कि संकेत ही के रूप में आपको पहले सारी चीज़ें मिलते हैं। जो इंडिकेशन संकेत को समझ गया, इशारा समझ गया, वो काम करने में आगे निकलता चला जाएगा, क्योंकि प्रकृति भी इशारे ही केवल देती है। जैसे हमने यहाँ पे जो सिस्टम में मान लीजिए फंसे, तो अब जो भी आपको चाहे किसी से देखना हो या किसी से पूछना हो, तो वो जैसे जैसे उस प्रोसेस से आप गुजरेंगे, अगर उसका सॉल्व कहीं किसी के पास नहीं है तो घूमते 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 कहीं ना कहीं उस चीज़ को वो पहुंचाएगा। ठीक है, तो ये क्या होता है कि पहले डिसाइड नहीं होता कि हम उसी जगह पे पहुंच जाए, एक प्रोसेस के थ्रू आदमी वहाँ पे पहुंचता है। तो ये हमारी बात हमेशा ध्यान में रखें, ये आपको बहुत ही काम आएगा। क्योंकि जैसा कि हम ज़बरदस्ती बोलते हैं कि नहीं हमको क्लियर नहीं बताया गया या किसी चीज़ का, तो आप उस इशारे को समझने की कोशिश करें। जो आपके चाहे इंटरनल ही कोई आइडिया आ रहा हो या कोई कहीं भी आप काम कर रहे हैं तो उस चीज़ को समझें। कुछ चीज़ें होता है आपके हाथ में नहीं होता, कि जैसे होता है कि हमारा टाइम वेस्ट कर दिए, ये कर दिए। जो जितना बेस्ट होना होगा, जिस हिसाब से आप चलते चले जा रहे हैं, वो आपको उस प्रोसेस से गुजरना ही होगा, चाहे लॉस हो चाहे बेनिफिट हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही,
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी ये हमको बताना ज़रूरी था क्योंकि इस समय अभी तक यूट्यूब पे कोई भी इसके ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इतना ही दिखाया गया है कि ये जो है क्या, ये हमारा जो कनेक्शन यहाँ से कर दिया गया है ये ईयरफोन पे, और हम यहाँ ईयरफोन से ना करके यहाँ पे किए हैं, जैसा कि देख लें। अब आप टैली कर लीजिएगा और हम इसका जैसे सलूशन निकालते हैं तो हम इसके बारे में और भी वीडियो आपको देंगे। तो थैंक यू दोस्तों, और देखते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।